हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत है आपका अपने चैनल पर। दोस्तों, अगर आप मेरी तरह यूट्यूब क्रिएटर हैं और वीडियोस बनाते हैं कॉमेडी, एंटरटेनमेंट या फिर रोस्टिंग टाइप की, तो आपको अपनी वीडियोस में ऐड करने के लिए छोटे छोटे साउंड इफेक्ट की ज़रूरत पड़ती है, जिससे आपकी वीडियो काफ़ी कमाल बनती है। तो अगर आप भी मतलब अपने वीडियोज़ में ऐड करने के लिए साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं, तो इस वीडियो में आपको मैं बताऊँगा कि कैसे आप अपने फ़ोन से ही ऐसे साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो। और सबसे बड़ी बात कि आपको किसी भी तरह का कोई भी कॉपीराइट नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे उसको आपको डाउनलोड करना है। तो सबसे पहले आपको अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और क्रोम ब्राउज़र में सबसे पहले अपनी आईडी को लॉगिन कर लेना है, जिससे आपने अपना यूट्यूब अकाउंट बना रखा है एक तरह से। ठीक है, तो यहाँ पर आपको जाकर सर्च करना होता है यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी। ठीक है, तो वहाँ पर जाकर सर्च करना है और जैसे ही आप सर्च करते हो तो सबसे पहली जो लिंक आपको देखने को मिल रही होगी उस पर आपको टैप कर देना है। और ख़ास बात तो मैंने आपको बताई था कि यहाँ पर आपका अकाउंट लॉगिन होना चाहिए। तो जैसे ही आपका अकाउंट लॉगिन हो गया तो अपने आप से मतलब यूट्यूब की ऑडियो लाइब्रेरी में आपको लेके चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जैसे ही आप थोड़ा सा जूम करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं बात करता हूँ साउंड इफेक्ट की, जो कि सेकंड नंबर का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा, उस पर आपको टैप करना है। जैसे ही आप टैप करते हो तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हो कई सारे साउंड इफेक्ट आपको देखने को मिल रहे होंगे। और यहाँ पर आपको उनकी जो कि कितनी देर के हैं वो भी देखने को मिल जा रहा है, जो कि 3 सेकंड के हैं, 17 सेकंड के हैं, ऐसे मतलब बहुत छोटे छोटे सेकंड के हैं। और हर तरह की मिल जाएंगे, हॉरर है, वेदर है, वेपन्स है, एनिमल्स है, मतलब सब तरह के यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं बात करूँ तो आपको कैटेगरी वाइज चाहिए, यानी कि आपको किस कैटेगरी का चाहिए, तो वहाँ पर आप ऊपर जाकर कैटेगरी पे टैप करते हो तो कई सारे मतलब कैटेगरीज भी देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर उन पर भी आप टैप करके उस टाइप के मतलब साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हो। और यहाँ पर आपको ऑल कैटेगरी पे करना है तो सारी कैटेगरीज के मतलब आपको यहाँ पर लिस्ट देखने को मिल जाएगी और स्क्रॉल करके आप उनको ढूंढ सकते हो। अगर आपको किसी साउंड इफेक्ट का नाम याद है तो यहाँ पर आप सर्च पर क्लिक करके उसे सर्च करके ढूंढ भी सकते हो। अब मैं बात करूँ मेन चीज़, तो यहाँ पर ये है कि जैसे अगर मान लीजिएगा डाउनलोड करने के लिए, तो यहाँ पर आप देख सकते हो पीछे की साइड यहाँ पर डाउनलोड का आइकन है। आप किसी भी जो कि साउंड इफेक्ट है उसे डाउनलोड करने के लिए इस तरह से क्लिक करोगे तो उसका डाउनलोड का लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है, अब मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपको कई सारे जो यूट्यूबर होते हैं बड़े वाले, जिनके यूट्यूब चैनल होते हैं बड़े, उनमें कई सारे साउंड इफेक्ट आपको अलग से देखने को मिलते हैं सुनने को। और उनको आप यहाँ पर ढूंढोगे तो वो भी आपको शायद मिल सकते हैं। अगर आपको वो नहीं मिलते हैं तो फ्रेंड्स आपको गूगल से जाकर डाउनलोड करना होगा, क्योंकि वो साउंड इफेक्ट ज़्यादातर यहाँ पर जो बड़े यूट्यूबर होते हैं वो खुद का बनवाते हैं, जो मतलब साउंड इफेक्ट क्रिएट करते हैं उनसे। तो यहाँ पर आपको वो साउंड इफेक्ट शायद देखने को मिले, लेकिन कॉमनली जो भी साउंड इफेक्ट जितने भी है वो सारे यहाँ पर आपको यूट्यूब की लाइब्रेरी में देखने को मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस तरह से मतलब आप जो कि डाउनलोड कर लोगे और अपनी वीडियोस में ऐड करोगे तो कोई भी तरह का आपको कॉपीराइट भी नहीं मिलेगा, क्योंकि यूट्यूब की खुद की ऑडियो लाइब्रेरी से आप यहाँ पर डाउनलोड कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और इस तरह से आप मतलब यहाँ पर वीडियोस जो कि साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर पाएंगे आराम से। तो वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, फ्रेंड लोगों को शेयर जरूर कर देना फेसबुक और व्हाट्सएप पे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर ऐसे में यूट्यूब के रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स भी आपके लिए लाता रहता हूँ। और फ्रेंड्स, अभी तक आपने मेरे को इंस्टाग्राम और फेसबुक पर मतलब फॉलो नहीं किया है तो वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में उनका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, मिलते हैं ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड लक।